हेलो फ्रेंड, आप सब कैसे हो? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। ये बेल्ट आप देख रहे हो, ये इंजन जैसे ही स्टार्ट हो रही है ना, तो इसमें से पूरे चिकचिकाहट से आवाज आ रही है। तो पहले आप देख लो भाई, बेल्ट का कंडीशन कैसा है। ये देख लो, बेल्ट पूरी तरह से डैमेज है और इसे हम लोग टाइट नहीं कर सकते हैं। बेल्ट टाइट होने से इसमें दिया हुआ है, लेकिन टाइट हम लोग नहीं करेंगे, इसको रिप्लेस करेंगे। तो रिप्लेस करने का क्या प्रोसेस है, ये मैं दिखा देता हूं। अब बेल्ट किस तरह का कंडीशन में है, इस तरह का कंडीशन में बेल्ट को यूज ना करें। क्यों, होता क्या है कि वो टूट जाएगा ना भाई, तो बहुत सारी नुकसान होगी। ये आपका एसी वाले पुल्ली है, तो पहले मैं इसके ढक्कन खोल लेता हूँ। यहाँ पे इसमें दो बेल्ट लगे हुए रहते हैं। ये अपना टाटा इंडिको है और इसमें एक बेल्ट पीछे की ओर होता है और एक सामने की ओर, जो आपके अल्टरनेटर और पावर स्टेयरिंग के साथ में कनेक्ट होता है। ठीक है, तो इसमें यहाँ पे देख रहे हो, जो इसके जो एडजस्टिंग वाले पुल्ली है, इसमें 12 mm के दो बोल्ट है जो मैं खोल रहा हूँ। ये अपना देख रहे हैं यहाँ पे। ठीक है, अब इसको खोलना है और ये पुल्ली किस तरह से काम करता है ये भी मैं दिखा देता हूँ। पहले तो आप इसे जब टाइट करोगे ना, इसका उल्टा कनेक्शन होता है भाई। जब टाइट करोगे तो बेल्ट लूज होगा, लूज करोगे तो बेल्ट टाइट होता है। तो इसके बारे में भी मैं बाद में समझाऊंगा, पहले आप यहाँ देख लो, इसको इस चीज को समझ लो। यहाँ पे देख रहे हैं, दोनों बोल्ट को मैं खोल के निकाल दिया हूँ और बेल्ट जो है अपना पूरी तरह से ढीला हो गई है। बेल्ट को जब मैं दबा रहा हूँ तो पुल्ली ऊपर की ओर जा रही है। पुल्ली ऊपर की ओर जा रही है। पुल्ली अब जितना ऊपर होगी बेल्ट लूज होगा। तो बेल्ट को मैं पहले खोल के निकाल लेता हूँ। बेल्ट खोल के निकाल के मैं उसके बाद बाकी का दिखाता हूँ। ये बेल्ट अपना यहाँ से निकल जाएगा। एसी वाला बेल्ट को मैंने खोल दिया था। ये देख लो, ऊपर नीचे हो रहा ना, ये ऊपर नीचे हो रहा। पुल्ली को भी आप एक बार चेक कर ले पूरे अच्छे से, फ्री है कि नहीं तो जाम होने से पुल्ली में कट नहीं होना चाहिए और पुल्ली फ्री होना चाहिए। ठीक है, अगर पुल्ली अपना ठीक है तो इसमें मैंने न्यू बेल्ट लेके आ गया था और इसको मैं इसमें डाल रहा हूँ। एक्चुअली क्या है ना कि स्पेस कम होता है, बेल्ट लगाने में बहुत अनकंफर्टेबल होते हैं। और इसको थोड़ा सा उठा के, पुल्ली को जो है ऊपर उठा के मुझे बेल्ट चढ़ा देना है। और यहाँ पे अब क्या है कि जब मैं बोल्ट यानी पुल्ली के नीचे वाले बोल्ट को जब मैं खोलूंगा ना, तो बेल्ट अपना टाइट होगा। इसके ठीक मैंने बताया था ना, उल्टा होता है। तो ये भी मैं दिखा देता हूँ किस तरह से होगा। यहाँ पे है, अब बेल्ट देख लो अपना पूरी अच्छे से बैठ गई है। सारे ग्रुप में अच्छे से बैठ जाना चाहिए, क्रैंक में और इधर अल्टरनेटर। अल्टरनेटर में भी बेल्ट अपना पूरा प्रॉपरली एकदम ओके सही से बैठा हुआ है। सारे ग्रिप में बैठे हुए हैं। बेल्ट को हमेशा चेक कर ले अच्छा से बैठा है कि नहीं। और नहीं बैठे रहने से टाइट करोगे ना, तो थोड़ा सा घूमते साथ ही वो बेल्ट लूज हो जाएगा। तो आपको अच्छे से टाइट कर लेना है। और अच्छा से मैं सारा चीज चेक कर लिया और अब मैं इसको बेल्ट को टाइट करता हूँ। ये सारा चीज चेक करना जरूरी होता है। तो पहले आप इसको थोड़ा थोड़ा, बहुत ज्यादा लूज हो गया था इसका, दोनों ऊपर वाले बोल्ट जो है, थोड़ा थोड़ा इसको मैं टाइट कर लेता हूँ। यहाँ पे टाइट कर लूंगा तो ज्यादा मुझे ये नहीं करना पड़ेगा। और नीचे वाले जो है हल्का सा, ये देख लो, जब मैं उसके नीचे वाले बोल्ट को खोलूंगा तो बेल्ट अपना टाइट हो रहा है। आप देख रहे हो, बेल्ट को मैंने जैसे खोला, बेल्ट अपना प्रॉपरली टाइट हो गया। जितना मुझे टाइट चाहिए था उतना बेल्ट जो है वो टाइट हो गया। उसके बाद में मुझे पुल्ली का दोनों बोल्ट को मैं फुल टाइट कर दूंगा। अब ये क्या है कि अपना बेल्ट न्यू लग गया। अब बेल्ट को अच्छा से चेक कर ले, बेल्ट को इतना ज्यादा भी टाइट ना करे जो आपका प्रॉब्लम करेगा। ठीक है, तो ये सारा चीज ओके कर दिया मैंने।